there. Let's see if we can have another guest on the show. अपने से पिक करने में तो मज़ा नहीं आता है, कोई और पिक करता तो it's like wow. ये वाला देख, ये वाला थर्ड वाला। हाँ, पिक कर आउटफिट। थर्ड वाला। ये वाला नहीं, इसके बगल वाला। ये वाला हाँ। 5 ओके, पिक कर इवेंट। लास्ट वाला। ये हाँ। 6 वाह, कार मकबैंग है। वाह वाह, माँ कैसा। उस दिन आ जाएंगे हम, तेरे को लेके चलेंगे, तुम कैमरा मैन रहना, अपना मुंह से बीच बीच में ऐसे करके डाल लेना हाय। देखो यहाँ पे भी सरप्राइज गेस्ट है, देखो। I fell asleep. और ऋषि जिम से आया और मैगी खा लिया, उसका पेट भरा हुआ है और हम लोग को कार मकबैंग करना है। उसको बैठा के बात करेंगे और मैं खाऊंगी अकेले। मैं I'll go get dressed. Let's go eat a burger. ऋषि जा रहे हैं और क्रिश को भी हम लोग बोले बीमार है, लेकिन हम बोले बैठ जाओ कार में, फ्री है ना। एग्जाम छोड़ा है आज, अकाउंट्स का फाइनल, कोई बात नहीं। कसम मस्ती मत कर, अभी टच हो गया होता तो जाता। दादा दादी के रूम से चाबी लेना है, 8 बज रहा है रात का, पूछेंगे क्या काम है। यार मेरे को पता नहीं था ब्लैक गाड़ी इतना गंदा होगा, यूज भी नहीं किया, अभी इसको कल धोए। क्यों तू ऐसा क्यों है, तू ऐसा क्यों है। वाओ, स्ट्रीट लाइट, कितना अच्छा लाइटिंग है। ऋषि पाणे, तुम नया वीडियो देखा कि नहीं? उसमें तुम्हारे लिए मैसेज था एक तो छोटा सा, अभी दिखाएंगे तुमको बैठा के। हम लोग KFC जा रहे हैं, शाकाहारी हैं लेकिन तब भी KFC जाना पड़ता है क्योंकि मैकडोनल्ड्स है नहीं यहाँ पे। KFC sponsor me. हाय, देखो हम लोग कौन मिला। नहीं, ऑनलाइन नहीं है सर। अच्छा। सर अभी बोले कि लड़की लोग सरस्वती पूजा के दिन नई पहचान में आती है। गुड़गी MC स्टैन। कार मकबैंग है तो कार में खाना भी पड़ेगा ना। घर आ गए हम लोग, लेकिन कार मकबैंग है तो कार में खाना है, इस वजह से यहीं बैठे हुए हैं। 2 है बर्गर, इन केस यू चेंज योर माइंड। प्लीज अच्छा हो, प्लीज।
नहीं यार प्लीज प्लीज, हम गलत ले आए, क्या हुआ? गलत बर्गर ले आए हम। अच्छा कभी चीज़ी लेना था, स्पाइसी ले लिए हैं, और स्पाइसी भी नहीं है एकदम, मतलब पूरा वीडियो का मतलब ही नहीं रह गया है क्योंकि हम एंजॉय नहीं कर रहे अपने आप को। तो पता है KFC का फुल फॉर्म क्या होता है? नहीं पता तेरे को KFC का? फ्राइड चिकन। राम राम राम। भगवान बहुत बड़ा गलती कर दिए हैं। क्या बहुत बड़ा गलती की? गलत बर्गर। हाँ देख के चिकन पिकन तो नहीं है ना? It's finger licking good. So good. And it's a wrap. आज का वीडियो भी कंप्लीट हो गया है and I had a lot of fun in my car with my brother. लेकिन हम गलत बर्गर ऑर्डर कर दिए थे and I had to eat it anyways. कोई बात नहीं, लाइफ परफेक्ट होता तो उसको लाइफ नहीं बोलते, you know. See you in the next episode. Bye. God. Very new for me, bro. ये देख लिखे हैं, दिख रहा है? क्या स्वीटी? हाँ